आइए दोस्तों, शेर समाप्त फरमाइए। आफ्ताब आलम साहब, मैं आपका इस्तकबाल ही मैं गजल के हवाले से करता हूं कि कदम कदम पे हजारों सवाल करते हो, मोहब्बतों का सफर क्यों मुहाल करते हो, मोहब्बतों का सफर क्यों मुहाल करते हो। करम का प्यार का चाहत का शुक्रिया, लेकिन आलम भाई, करम का प्यार का चाहत का शुक्रिया, लेकिन सुना है तुम तो सभी का ख्याल करते हो, सुना है तुम तो सभी का ख्याल करते हो। करम का प्यार का चाहत का शुक्रिया, लेकिन सुना है तुम तो सभी का ख्याल करते हो। कदम कदम पे हजारों सवाल करते हो, जिंदगी का सफर क्यों मुहाल करते हो। सुना है करम का प्यार का चाहत का शुक्रिया, लेकिन सुना है तुम तो सभी का ख्याल करते हो। आइए आपकी अदालत में जनाबे आफ्ताब आलम साहब। मेरे ये मासूम बच्चे हजारों की दौलत, लाखों की दौलत, आपकी मोहब्बतों पे कुर्बान, आपकी एक बात पे लब्बैक यहाँ तो क्या, अगर मौत भी आ जाए और हमारे ये छोटे छोटे मासूम बच्चे जो मदरसे के बच्चे हैं, तब भी मैं एक बार यही कोशिश करूँगा कि थोड़ा रुक जाओ, मौत बाद में निकाल लेना, रूह पहले बच्चों से मिल लेना। हमारे उस्ताद मोहतरम, मैं इसी दयार सीतापुर का रहने वाला हूँ और इसी चंद किलोमीटर की दूरी पे एक मदरसा फुरकानिया है, जहाँ पे हमने और शराफत भाई ने साथ में जिंदगी के बड़े कीमती लम्हात साथ गुजारे और वो आवाम की रोटी हम लोगों ने खाई है। और आज अगर जर्रा बराबर कहीं मन इधर उधर बहकने लगता है तो यकीनन वो मदरसे की रोटी है जो फूल के सामने आ जाती है, गुनाह करने से रोकती है। क्यों सराफत भाई? तो ये कमाल हमारा नहीं है, ये हमारी आवाम का जो हम पे खर्चा हुआ उसकी ये कीमती सरमाया है जो उस मदरसे से निकले हैं। और आप ही लोगों के बीच के हम भी हैं। हमने कॉलेज की दुनिया कभी नहीं देखी, इसमें कोई दो राय। बहरहाल अब चूंकि यहाँ बड़े बड़े शोरा और बड़े बड़े हमारे दरमियान में आलिम हाफिज माशाल्लाह बैठे हुए हैं और जैद भाई तो हमारे हर फील्ड के माहिर हैं, उनके बारे में अगर हम तारीफ करें तो बहुत ही कम है। शराफत भाई हमारे जो एक खुद अपने आप में एक बड़े शायर हैं और नातिया शायर, गजलिया शायर, माहौल तो पूरा बदल ही दिया था, पूरा माहौल चंद लम्हे के लिए तो बिल्कुल अलग ही बदल दिया था शराफत भाई ने। और हमारे बीच में आलम भाई हमारे और कई लोगों के दोस्तों के नाम हम चूँकि नहीं जानते हैं, हमारे सारे लिए हमारे कीमती सरमाया है। कुछ अशार हैं जो चूँकि सबकी अलग अलग तरन्नुम है, मैं ज़्यादा तरन्नुम तो मेरी अच्छी नहीं है, मैं कोशिश करूँ शुक्रिया, मैं कोशिश करूँगा कुछ आपको सुनाने की। एक छोटा सा एक शेर है जैद भाई, शराफत भाई तवज्जो चाहूंगा कि खुदा का जिक्र करे, खुदा का जिक्र करे, जिक्र मुस्तफा न करे। क्या बात है? खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे, खुदा का जिक्र करे, जिक्र मुस्तफा न करे, हमारे मुंह हो ऐसी जुबा खुदा न करे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह भाई, क्या बात है भाई, क्या हमारे मुंह में हो ऐसी जुबा खुदा न करे, खुदा ना करे, क्या बात है। और एक छोटा सा शेर जो अपने इस वक्त हालात चल रहे हैं मुल्क के, और एक जो अभी हालांकि ऐलान हुआ है कि भाई हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो जंग चल रही है तो उस बीच में सीज फायर की गई और हिंदुस्तान ने अपने आप को रोका, मगर वो जो हमारा पड़ोसी है वो बराबर सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है। अभी चंद मिनट पहले ही उसने फिर कश्मीर पे गोलीबारी की, तो उसके ऊपर एक छोटा सा शेर है, मैं तवज्जो चाहूँगा। कुछ हमारे बड़े ख़ास और बड़े अजीज़ लोग हैं जो मैंने उनको पर्सनल लिंक भेजा है और वो लाइव सुन रहे हैं, कुछ अशार उनके लिए भी हैं। और ये मिसरा खास करके
शेर सुनिएगा। उधर तलवार सैकल हो रही है, शुक्रिया सर। उधर तलवार सैकल हो रही है। कुछ लोगों को मैंने लिंक भेजा था, वो लोग ये कह रहे हैं कि भाई आपका वो ऑनलाइन आ नहीं रहा है, तो क्या लाइव नहीं चल रहा है क्या? आवाज क्लियर शायद नहीं जा रही। तो एक्चुअल में सुनने वाले बताएंगे कि अच्छी आ रही है कि नहीं आ रही है। ये तो आप यहाँ बैठे हो तो ये आप कह रहे हैं, मगर सच्चाई है अच्छी आ रही है। चलिए बहरहाल मैं कोशिश करता हूँ। हाँ, एक दो फोन आए हैं, इधर से भी आ रहा है कि भाई आपका कब तक क्या आएगा। बहरहाल मैं फिर से एक बार को लिंक भेज देता हूँ। हालांकि जज भाई, उधर तलवार सैकल हो रही है, उधर तलवार सैकल हो रही है, इधर कोई भी तैयारी नहीं है, इधर कोई भी तैयारी नहीं है। तैयारी का सेंस ये नहीं है कि हम तैयार नहीं है, सीज फायर हुआ है, हम अपने आप को रोके हुए। उधर तलवार सैकल हो रही है, उधर कोई भी तैयारी नहीं है। और शराफत भाई तवज्जो चाहूंगा, मेरे अजदाद की तारीख पढ़ लो, मेरे अजदाद की तारीख पढ़ लो, कोई भी जंग भी हारी नहीं है, कोई भी जंग भी हारी नहीं है। क्या बात है। और एक शेर ये शराफत भाई आलम हो जाऊंगा, जिसे चाहा उसी को चाहता हूँ, जिसे चाहा उसी को चाहता हूँ। तो चाहूंगा भाई, जिसे चाहा उसी को चाहता हूँ, मेरा किरदार बाजारी नहीं है, मेरा किरदार बाजारी। जिसे चाहा उसी को चाहता हूँ, जिसे चाहा उसी को चाहता हूँ, मेरा किरदार बाजारी नहीं है। माइक थोड़ा सा आपका सीटी बज रही है थोड़ा सा। और ये कुछ अशार थे जो तरन्नुम में थे, और जी जिसे चाहा उसी को चाहता हूँ, मेरा किरदार बाजारी नहीं है। जैद भाई एक शेर, ये अल्लामा इकबाल की शेर है, ये शेर सुनिएगा जैद भाई, कि बड़े कीमती शेर है और इनको समझने के लिए पूरी तारीख चाहिए होती है। जो तारीख का मुताला किए हैं वही इस शेर को समझ पाएंगे। बाकी हम कोशिश करेंगे कि उनको समझाएं कि गिर के फिर से उठते हैं, उठ के फिर से चलते हैं, गिर के फिर से उठते हैं, उठ के फिर से चलते हैं, और हौसले हवादिस की ठोकरों में पलते हैं। मंजिलें किसी के घर हाजिरी नहीं देती, मंजिलें किसी के घर हाजिरी नहीं देती, रास्तों पे चलने से रास्ते निकलते। मंजिलें
किसी के घर हाजिरी नहीं देती। रास्तों पे चलने से रास्ते निकलते हैं। और शेर तो चाहूंगा, रास्तों पे चलने से रास्ते निकलते हैं। और बहुत ही कीमती शेर शराफत भाई, रुखसते जवानी पर, रुखसते जवानी पर मस्तियों को होश आया। रुखसते जवानी पर मस्तियों को होश आया। पाँव टूट जाते हैं तब कदम संभलते हैं। पाँव टूट जाते हैं तब कदम संभलते हैं। और आसमां सितारों को आईना न दिखलाओ। आसमां सितारों को आईना न दिखलाओ। हम तो चांद ही लेंगे, यूं कहां बहलते हैं। हम तो चांद ही लेंगे, यूं कहां बहलते हैं। और ये बता, था तो था किनारे पर, था तो था किनारे पर इख्तलाफ का मौसम, था तो था किनारे पर इख्तलाफ का मौसम। हम तो बीच धारे में कश्तियां बदलते हैं। हम तो बीच धारे में कश्तियां बदलते हैं। था तो था किनारे पर इख्तिलाफ का मौसम, था तो था किनारे पर इख्तिलाफ का मौसम। हम तो बीच धारे में कश्तियां बदलते हैं। और एक शेर बड़ा ही कीमती शेर है। शेर है कि ये नादिया मिश्रा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी पत्थर पे या लोहे पे पैर रखते तो पैर छप जाता और वो लोहा और पत्थर मोम बन जाता। ये बता तेरा जज्बा, ये बता तेरा जज्बा कितना ज़ी हरारत है। ये बता तेरा जज्बा कितना ज़ी हरारत है। मोम शीशा आहन सबके सब पिघलते हैं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये बता तेरा जज्बा कितना ज़ी हरारत है। मोम शीशा आहन सबके सब पिघलते हैं। और मिश्रा संभालिएगा, जुल्म है, जुल्म है मगर ऐसे जुल्म की सजा क्या। जुल्म है मगर ऐसे जुल्म की सजा क्या है। खेल खेल में बच्चे तितलियां मसलते हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह। जुल्म है मगर ऐसे जुल्म की सजा क्या है। खेल खेल में बच्चे तितलियां मसलते हैं। और जिनका खून पी पी कर उड़ रहे हैं तैयारे, जिनका खून पी पी कर उड़ रहे हैं तैयारे। थाम थाम कर उंगली पांव पांव चलते, थाम थाम कर उंगली पांव पांव चलते हैं। और गिर के फिर से उठते हैं, उठ के फिर से चलते हैं। हौसले हवादिस की ठोकरों में पलते हैं। और ये गीत के कुछ अशार थे। अब मैं आप लोगों के सामने कुछ अशार और पढ़ूंगा। अरे आपकी आवाज़ ही सही है। बताओ भाई, बताएं आओ हम रुदाद सेहरा। साबत भाई बताएं, बताएं आओ हम रुदाद सेहरा। हमारे पाँव में छाले बहुत हैं। हमारे पाँव में छाले बहुत है। बताओ, बताएं आओ हम रुदाद सेहरा। हमारे पाँव में छाले बहुत हैं। हमारी भूख पे मत ध्यान दीजिए, हमारी भूख पे मत ध्यान दीजिए। मगर सरकार हम प्यासे, क्या बात है भाई। हमारे भूख पे मत ध्यान दीजिए मगर सरकार हम प्यासे बहुत हैं। शेर सुनिएगा।
जैद भाई, दिल कहीं, थोड़ा माहौल चेंज कर रहा हूँ, गीत की दुनिया से लेके गजल की दुनिया में आ रहा हूँ, से सुनिएगा। दिल कहीं, जहन कहीं, जिस्म कहीं, रूह कहीं। दिल कहीं, जहन कहीं, जिस्म कहीं, रूह कहीं, आदमी टूट के बिखरा कहीं ऐसा तो न था। दिल कहीं, जख्म कहीं, जिस्म कहीं, रूह कहीं, आदमी टूट के बिखरा कभी ऐसा तो न था। जिंदगानी तेरा हुलिया कभी ऐसा तो न था, जैसा है अब तेरा चेहरा कभी वैसा क्या बात जैसा है अब तेरा चेहरा कभी ऐसा तो न था। और ये जैद भाई ये शेर संभालिएगा। मेरी बस्ती के लोगों अब न रोको रास्ता मेरा। मेरी सराफत भाई, मेरी बस्ती के लोगों अब न रोको रास्ता मेरा, मैं सब कुछ छोड़ के जाता हूँ देखो हौसला मेरा। मैं सब कुछ छोड़ के जाता हूँ देखो हौसला मेरा। मैं कमजोरों की ऐसी भीड़ में, मैं कम ज़र्फ़ों की ऐसी भीड़ में अब रह नहीं सकता। मैं कम ज़र्फ़ों की ऐसी भीड़ में अब रह नहीं सकता। मेरे जाने के फौरन बाद पढ़ना फातिहा मेरा। मेरे जाने के बाद फौरन पढ़ना फातिहा मेरा। इस तरह तुझसे मिलेंगे जैसे पानी में नमक। जैद भाई, इस तरह तुझसे मिलेंगे जैसे पानी में नमक, फिर कहां हम रहेंगे, हम तो हम हो जाएंगे। और बहुत अच्छे शेर सुनिएगा। जैद भाई, या तो कबूल कर मेरी कमजोरियों के साथ, या तो कबूल कर मेरी कमजोरियों के साथ, या फिर छोड़ दे मुझको मेरी तन्हाइयों के साथ। या तो कबूल कर मेरी कमजोरियों के साथ, या फिर छोड़ दे मुझको मेरी तन्हाइयों के साथ। लाजिम नहीं हर कोई होते कामयाब है, जीना भी सीख लीजिए नाकामियों के साथ। या तो तस्लीम कर, या तो कबूल कर मेरी कमजोरियों के साथ, या फिर छोड़ दे मुझको मेरी तन्हाइयों के साथ। लाजिम नहीं हर कोई होते हैं कामयाब ही, लाजिम नहीं हर कोई होते हैं कामयाब ही, जीना भी सीख लीजिए नाकामियों के साथ। और एक शेर, क्या बात है, थोड़ा सा महफिल के दायरे में है और थोड़ा महफिल के बाहर है। ये मेरी जिंदगी के उसूल है और ये थोड़ा सा मैं सुनाना चाहूंगा। मैं मस्त रहता हूं अपनी मस्ती में, मैं मस्त रहता हूं अपनी मस्ती में, नहीं जाता बुज़दिलों की बस्ती में। मैं मस्त रहता हूं अपनी मस्ती में, नहीं जाता हूं बुज़दिलों की बस्ती में। मां बहन कर देता हूं ऐसी बस्ती की जहां कदर नहीं होती हम जैसी हस्ती। थोड़ा मैंने पहले कहा था ये महफिल का थोड़ा सा वो है। बहरहाल फकीराना तबीयत थी, फकीराना तबीयत थी, बहुत बेबाक लहजा था। शेरा सुनिएगा, वो लड़के अपने कोई बात नहीं, अपने लड़के। फकीराना तबीयत थी, बहुत बेजाक लहजा था, कभी मुझ में भी हंसता खेलता एक शख्स रहता था। सुनिएगा, फकीराना तबीयत थी, बहुत बेबाक लहजा था, कभी मुझ में भी हंसता खेलता एक शख्स रहता था। बगुले ही बगुले हैं मेरी वीरान आंखों में, बगुले ही बगुले हैं मेरी वीरान आंखों में, कभी इन रह गुजारों में कोई दरिया भी बहता था।
क्या कहने वे, क्या कहने, बहता था है। वो एक शेर संभाल लो, बहुत अच्छा शेर, बहुत छोटे से अल्फाज हैं, बड़ा दर्द है शायरी में और बड़ा दुख है और बड़ा संभालने का तरीका है। उससे पूछा भी था, उसने पूछा भी था, पर मैंने कहा कुछ भी नहीं। उसने पूछा भी था, पर मैंने कहा कुछ भी नहीं। दिल से उतरे हुए लोगों से शिकायत कैसी है? दिल से उतरे हुए लोगों से शिकायत कैसी। और एक शेर ये हमारे रब के ऊपर है, वो दे तो कमाल उसका, शराफत भाई, वो दे तो कमाल उसका और ना दे तो कोई मलाल नहीं। अब मेरे रब के फैसले कमाल के हैं, उसके फैसलों पे कोई सवाल नहीं। वो दे तो कमाल उसका और ना दे तो कोई मलाल नहीं। और मेरे रब के फैसले कमाल के हैं, उन फैसलों पे कोई सवाल नहीं। जैद भाई एक शेर, तुम्हें हम भी सताने पर उतर आए तो क्या होगा? तुम्हें हम भी सताने पर उतर आए तो क्या होगा? और तुम्हारा दिल दुखाने पर उतर आए तो क्या होगा? क्या बात है भाई? तुम्हें हम भी सताने पर उतर आए तो क्या होगा? तुम्हारा दिल दुखाने पर उतर आए तो क्या होगा? और हमें बदनाम करते फिर रहे हो अपनी महफिल में, हमें बदनाम करते फिर रहे हो अपनी महफिल में। अगर हम सच बताने पर उतर आए तो क्या होगा? अगर हम सच बताने पर उतर आए तो क्या होगा? और जैद भाई, शराफत भाई, कौन खरीदेगा तेरे रुखसार से, कौन खरीदेगा तेरे रुखसार से तेरी आंखों का पानी? सुनिएगा, ये पूरा मुहन्नस की तरफ है। कौन खरीदेगा तेरे रुखसार से तेरी आंखों का पानी? वो जो ताजिर दर्द का था, मोहब्बत छोड़ दी उसने। वो जो एक उम्र गवा दी तुझे चाहने में। शराबत एक उम्र गवा दी तुझे चाहने में। कितना एक उम्र गवा दी तुझे चाहने में, अब कितना खुश नसीब होगा वो शख्स तुझे मुफ्त में पाने वाला। भाई हमारा देखिए, हमने शायरी है, गजल के भी मिसरे हैं, नज़म के भी मिसरे हैं और हर तरीके के मिसरे हैं। चूंकि ये उर्दू अदब का वो दायरा है, अदब के दायरे में ही शायरी हो तो ज्यादा बेहतर है। बट खुद को इतना जो हवादार समझ बैठे, खुद को इतना जो हवादार समझ रखा है, क्या हमें रेत का दीवार समझ रखा है? खुद को इतना जो हवादार समझ रखा है, क्या हमें रेत का दीवार समझ रखा है? और हमने किरदार को कपड़ों की तरह पहना है, हमने किरदार को कपड़ों की तरह पहना है। तुमने कपड़ों को ही किरदार समझ बैठे हो। हमने किरदार को कपड़ों की तरह पहना है, तुमने कपड़ों को ही किरदार समझ रखे हो। मेरा संजीदा तबीयत पे भी शक है सबको, मेरी संजीदा तबीयत पे भी शक है सबको। बाज लोगों ने तो बीमार समझ रखा है। और एक शेर सुनिएगा कि रंग बेरंग हो, खुशबू का भरोसा जाए। शेर सुनिएगा, रंग बेरंग हो, खुशबू का भरोसा जाए। मेरी आंखों से जो दुनिया तुझे देखा जाए। रंग मौलाना
तवज्जो चाहूंगा भाई मौलाना साहब। रंग बेरंग हो, खुशबू का भरोसा जाए, मेरी आंखों से जो दुनिया तुझे देखा जाए, और हमने जिस राह को छोड़ा फिर उसे छोड़ दिया। हमने जिस राह पे छोड़ा फिर उसे छोड़ दिया, अब न जाएंगे उधर चाहे जमाना जाए। अब ना जाएंगे उधर चाहे जमाना जाए। और एक शेर, मेरे दरिया तुम मुझे अच्छी तरह जानता है, मेरे दरिया तुम मुझे अच्छी तरह जानता है, मैं किसी वक्त किसी मौज में आ सकता हूं। मेरे दरिया, शराफत भाई, मेरे दरिया तू मुझे अच्छी तरह जानता है, मैं किसी वक्त किसी मौज में आ सकता हूं। ये अलग बात है कि हमने छोड़ दिया कूफा गरी, ये अलग बात है कि हमने छोड़ दिया कूचा गरी। तेरे जैसे तो मैं मिट्टी के बना सकता, तेरे जैसे तो मैं मिट्टी के बना सकता हूं। क्या बात है। न हम मुफलिस न हम लागर, न हम मोहताजे करम निकले, न हम उनमें से हैं कि कह दे तेरे ही दर पे दम निकले। वो गालिब थे जो बाआबरू होकर चले आए, हजारों गालियां देकर तेरे कूचे से हम निकले। गर्द से वक्त के, सुनिएगा आलम भाई, तो जाऊंगा। गर्द से वक्त के सांचे में जो ढल जाते हैं, गर्द से वक्त के सांचे में जो ढल जाएंगे, कल उन्हीं के नाम के सिक्के यहाँ चल जाएंगे। गर्द से वक्त के सांचे में जो ढल जाएंगे, कल उन्हीं के नाम से सिक्के यहाँ चल जाएंगे। किसको मारेंगे तेरे शहर के पत्थर जाना, किसको मारेंगे तेरे शहर के पत्थर जाना, हम अगर कूचे जाना से निकल जाएंगे। उसका एक शेर ये तरीकत के ऊपर है, जरा शेर समझिए, बहुत बढ़िया शेर है। उसका मंजूर नजर और भी हो सकता है, उसका मंजूर नजर कौन है मालूम नहीं, उसका मंजूर नजर कौन है मालूम नहीं। शेर सुनिएगा, उसका मंजूर नजर कौन है मालूम नहीं, मुझसे कमबख्त गुनहगार भी हो सकता है। उसका मंजूर नजर कौन है मालूम नहीं, मुझसे कमबख्त गुनहगार भी हो सकता है। और इस तरह शेर सुनिएगा, बड़ा इस शेर में दर्द भी है, सच्चाई भी है, और अपनी कौम के लोगों के जो चंद मुनाफिकीन लोग हैं उनके बारे में एक लंबी तफसीर भी है। इस तरह साबित हम अपनी बुज़दिली करने लगे। जब शेर सुनिएगा, इस तरह साबित हम अपनी बुज़दिली करने लगे, और कुछ न कर सके तो मुखबरी। इस तरह साबित हम अपनी बुज़दिली करने लगे, और कुछ ना कर सके तो मुखबरी करने लगे। हो गए बर्बाद गंदी सोहबतों में बैठकर, हो गए बर्बाद गंदी सोहबतों में बैठकर, बेचकर घर बार अपनी मैकशी करने लगे। इस सियासत ने जो कारोबार सारे खा लिए, जद भाई, इस सियासत ने जो कारोबार सारे खा लिए, इसलिए हम भी किसी की नौकरी करने लगे। ये मौजूदा हुकूमत की मुशाहिदी। भूल बैठे हैं बुजुर्गों की नसीहत किस लिए, भूल बैठे हैं बुजुर्गों की नसीहत इसलिए, किस लिए माँ बाप की हम बेअदबी करने लगे। क्या बात है। इससे पढ़कर और क्या देते वफाओं क्या सबूत, इससे पढ़कर और क्या देते वफाओं का सबूत। इश्क सच्चा था तभी तो शायरी करने लगे। क्या बात है, वाह। इश्क सच्चा था तभी तो शायरी कर बैठे। अभी हमारे शराफत भाई ने
मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने कहा कि आफ्ताब भाई और जैद भाई ने भी हमारे कहा कि कारोबार काफी बड़ा है। जब आदमी की चीजें बड़ी होती हैं तो जिम्मेदारी भी बड़ी होती है। उसके ऊपर कुछ अशार है। उम्र की सारी थकन लड़के घर जाता हूँ, सुबह निकलता हूँ, शाम में घर पहुंचता हूँ, दिन का आधा हिस्सा जो है वो गाड़ी पे गुजर जाता है। तो शायरी है, उम्र की सारी थकन लड़के घर जाता हूँ, रात बिस्तर पे मैं सोता नहीं मर जाता हूँ। रात बिस्तर पर सोता नहीं मर जाता हूँ। और अक्सर औकात भरे शहर के सन्नाटे में, अक्सर औकात भरे शहर के सन्नाटे में इस कदर जोर से हंसता हूं कि डर जाता हूं। क्या बात है। मैंने जो अपने खिलाफ, जैद भाई, मैंने जो अपने खिलाफ आप गवाही दी है, मैंने जो अपने खिलाफ आप गवाही दी है, तेरे हक में जो नहीं होती है तो मुकर जाता है। एक शेर, ये हमारे सब भाई हैं, हमारे सराफत भाई, आलम भाई, जैद भाई और बकिया लोग, और जिनके भी छोटे भाई हैं या बड़े भाई उनके लिए है। हर दास्तान चाहेगी किरदार भाई का, आलम भाई, हर दास्तान चाहेगी किरदार भाई का, महसूस करके देखो कभी प्यार भाई का, फिर हार मान लेती है सारी मुसीबतें, बनता है जब भी भाई मददगार भाई का। और एक कुछ अशार और हम सुना करके अलविदा करेंगे, बाकी क्योंकि काफी समय हो गया है। मौलाना साहब तवज्जे, दोनों लोग भाई तवज्जे चाहिएगा। 1400 साल की तारीख शाहिद है, 1400 साल की तारीख शाहिद है, न हम शैतान से हारे न हम हैवान से हारे। 1400 साल से तारीख शाहिद है, न हम शैतान से हारे न हम हैवान से हारे। बतना सोच कर जालिम तेरी जान बख्शी है, शिकारी हैं मगर हमने कभी कुत्ते नहीं मारे। न हम 1400 साल से तारीख शाहिद है, न हम शैतान से हारे न हम हैवान से हारे। बस इतना सोच कर जालिम तेरी जान बख्शी है, शिकारी हैं मगर हमने कभी कुत्ते नहीं मारे। और ये शेर जैद भाई, जी जी जी, वो अपने हक में जो इतनी सफाई देता है, आलम भाई के ऊपर हमारे, वो अपने हक में जो इतनी सफाई देता है, उसे कहो कि मुझे सब दिखाई देता है। क्या बात है, बहुत एक शेर और ये है, देखो क्या बात है। एक मिनट भाई, आलम भाई एक शेर, रखा है बाजुओं पे सदा अपने भरोसा, से सुनिएगा, रखा है बाजुओं पे सदा अपने एतबार, ताकत किसी की देख के शैदा नहीं हुए। रखा है बाजुओं पे सदा अपने भरोसा, ताकत किसी की देख के शैदा नहीं हुए। मकसद है जिंदगी में हमारा तो जीतना। शेर सुनिएगा, बहुत शेर संभालेगा जैद भाई।
रखा है बाजुओं पे सदा अपने भरोसा, ताकत किसी की देख के शायदा नहीं हुए। मकसद जिंदगी की हमारा तो जीतना, हम हारने के वास्ते पैदा नहीं हुए। हम हारने के वास्ते पैदा नहीं हुए। देखिए आप लोगों की मोहब्बत है, एक चंद अशार कह के। दरअसल क्या होता है कि काम धंधे में मसरूफ इतना जिंदगी, आज के दौर में जिंदगी की कश्मकश में इतना ज्यादा आदमी बिजी है। आलम है, इधर आ जाइए, सामने आ जाइए, थोड़ा सा मैं आपको देखना चाहता हूँ, तो सामने आ जाइए। बहुत अच्छा, वो हमारी तरफ ही करिएगा आलम भैया, बहुत अच्छा। बहरहाल तो चूंकि ये जो माहौल है, जिंदगी के कश्मकश में आदमी इतना ज्यादा मशरूफ है कि उसको फुर्सत नहीं मिलती है अपने और लोगों से मिलने की। ये हमारे जैद भाई, हमारे मौलाना साहब और सराफत भाई 15 अगस्त को यहाँ पे प्रोग्राम था, हम लोग आए थे। तो प्लान ये वहाँ अभी जल्दी में तो ये हुआ था यार कोई प्रोग्राम रखा जाए और रात में बैठक की जाए। हमारे कुछ साथी नहीं आ पाए हैं, तो उससे क्या होता है कि अब 10 साल बाद मिलो चाहे 20 साल बाद मिलो, जो पुराने साथी होते हैं पुराने होते, बचपन की यादें ताजा होता है। जिंदगी चंद दिनों की है और हमें लगता है कि हर 3 महीने पे इस तरीके के प्रोग्राम करते रहा करें, कभी जाहिद भाई के यहाँ, कभी हमारे यहाँ, कभी मौलाना साहब के यहाँ। 2-4 10 दोस्तों को और पकड़ते हैं और महीने में हर 3 महीने में 10-5 हज़ार रुपये सबके खर्च कराए जाएंगे, जो खर्च करने के लेवल के होंगे सबके नहीं खर्च कराए जाएंगे। और कोशिश की जाएगी कि साल में, कोई बात नहीं हम ही रख देंगे, कोई बात नहीं हम ही कर देंगे। आप लोगों की मोहब्बत के लिए लाखों रुपया कुर्बान, ऐसी कौन सी बात है। तो कहने का मतलब ये है कि हर 3-3 महीने पे प्रोग्राम रखे जाए और 4 बार साल में बैठक हो, ज्यादा बेहतर है। जिंदगी बहुत बड़ी नहीं है और ये जिंदगी दायमी भी नहीं है, असल जिंदगी तो वहाँ की है। तो फिलहाल यहाँ मुलाकातें करने, वहाँ पता नहीं मुलाकातें हो ना हो, मगर इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीदें होंगी ही, ठीक है, क्योंकि नबी के उम्मती हैं तो इतनी तो उम्मत मोहम्मदी से उम्मीद है ही अल्लाह ताला से भी कि अल्लाह ताला बख्श देगा हम गुनहगारों को भी, और हो सकता है आप लोगों के वसीले से हम लोगों को भी थोड़ा बहुत वो जो है ना, छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, अल्लाह बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। बहरहाल चंद अशार हम के मिसरे हैं, कुछ नात के मिसरे हैं। इस तरह मदहते सरकार हमद नहीं है, हमारी नात है। मदीना लिखिए इस तरह मदहते सरकार मदीना लिखिए, अर्श को आतिश नालैन का सीना लिखिए, अर्श को आतिश नालैन का जीना लिखिए। और जब भी लिखनी हो खुशबू की सिफत ए अफ्तार, जब भी लिखनी हो खुशबू की सिफत ए आफ्ताब, मुश्क से बढ़ के मोहम्मद का पसीना लिखिए, मुश्क से बढ़ के मोहम्मद का पसीना लिखिए।
इस तरह मदहते सरकार मदीना लिखिए, इस तरह मदहते सरकार मदीना लिखिए, अर्श को आतिश नालहन का जीना लिखिए। और जब भी लिखनी हो खुशबू की सिफत ए अफ्ताब, क्या बात है। जब भी लिखनी हो खुशबू की सिफत ए अफ्ताब, मुस्क से बढ़ के मोहम्मद का पसीना लिखिए। बहुत अच्छे, क्या और दो मिसरे और, वो मलक से अफजल है, वो मलक से अफजल है, अंबिया से आला है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। वो मलक से अफजल है, अंबिया से आला है। वो मलक से अफजल है, अंबिया से आला है, अंबिया से आला है। रब के बाद ही सबसे बढ़ के कमली वाला है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, रब क्या के बात बाद ही सबसे बढ़ के कमली वाला करने वाला है। क्या बात है, बहुत अच्छे, माशाअल्लाह। गारे सौर में देखा, और शोर में देखा, मुशरिकीन मक्का ने, देखा मुशरिकीन, गारे सौर में देखा मुशरिकीन मक्का ने, आपकी हिफाजत को मकड़ियों का जाला है, आपकी हिफाजत को जाला है। और क्या बात है। दो मिसरे और फिर अलविदा चाहूंगा। बकिया आपके जो इशार है। क्या कहना है। मुसलसल गम का, सुनिए, मुसलसल गम का चर्चा कर रहा है, मुसलसल गम का चर्चा कर रहा है, मुसलसल गम का चर्चा कर रहा है, मुसलसल गम का चर्चा कर रहा है। ये कौन अपने को सस्ता कर रहा है, क्या बात है। वाह, ये कौन अपने को सस्ता कर रहा है। बहुत अच्छे, बहुत शेर सुनिएगा। फरिश्ते हाथ, फरिश्ते हाथ बांधे सुन रहे हैं, फरिश्ते हाथ बांधे सुन रहे हैं, फरिश्ते हाथ बांधे सुन रहे हैं। तिलावत घर में बेटा कर रहा है, तिलावत घर में बेटा कर रहा है। मुसलसल गम का चर्चा कर रहा है। ये कौन अपने को सस्ता कर रहा है। सलाम अलैकुम।